आपका? क्या दिक्कत है? हाथ उठता है? अच्छा, उतना ही उठ रहा है। कहाँ का इलाज कराए थे? शीतलपुर। शीतलपुर। हाँ। कितना दिन से ही दर्द है? वो वाला 2 महीना डेढ़ से। महीने ने बहुत 3-4 महीने। झूठ बोलिएगा तो दिक्कत होगा। 2 महीना का दर्द नहीं है, 2 महीना में लॉक नहीं होता है। अभी आप देख सकते हैं इसके आगे इनका हाथ नहीं उठ रहा है। ठीक है, कल जो फर्स्ट ट्रीटमेंट हुआ है आपका, उससे कितना आराम है आपको दर्द? बहुत आराम है। काले परसों काले नहीं बहुत दर्द है। बेटी भाई अच्छा, हाँ। बहुत आराम। काले मतलब आराम हुआ है। कल तो इतना से नहीं उठ रहा था इनका हाथ, अभी इतना क्लियर हुआ है। आज इनका सेकेंड थेरेपी पड़ेगा तो आपको आराम है। तो हमारे आपको मतलब दवाई हम खिलाए हैं कुछ? दर्द का दवाई खिलाया गया है? नहीं। दवाई तो किसी तरह खिलाया नहीं गया है। बिना दर्द के सिर्फ थेरेपी से आपको ठीक हुआ है, ठीक हो रहा है मतलब। और आपको और 4 सेशन आना है। ठीक है, दूसरा सेशन है, 3 सेशन और आना होगा। उससे आपका बिल्कुल हाथ क्लियर हो जाएगा। जिसको हम बोलते हैं फ्रोजन शोल्डर। यहाँ से ये लॉक हो जाता है, जिसकी वजह से वो दर्द होता है और नस का भी कंप्रेशन होता है, नस चुप जाता है और स्टिफनेस मतलब कानवा आराम है। कानवा जो दर्द हो रहा था वो आराम है। ये झिनझिना रहा था ये ठीक है, झिनझिनी तो रोगा हमरा इलाज से संतुष्ट बानी नु? हाथवा आराम नहीं थे दर्द? हाँ। अच्छा, वो तो का बतावे चाहता नहीं और लोग के जो दर्द से पीड़ित बक रहा है, का कहे चाहता नहीं कि यहाँ आवे के आके इलाज करावे कि नहीं? हाँ, वो तो ठीक हो जाए, ऐसा बात थोड़ी बा। चलिए और अगले हम ट्रीटमेंट करता नहीं। अच्छा ठीक है, लेके